हेलो फ्रेंड्स, स्टे वेल चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं खांसी के लिए बहुत ही बढ़िया सी रेमेडी लेके आई हूँ, बहुत ही इफ़ेक्टिव रेमेडी। इसके लिए मुझे चाहिए काली मिर्च, लौंग, दालचीनी और एक अदरक का टुकड़ा। इन सभी चीज़ों को मैं हल्का हल्का रोस्ट कर लूँगी। हमें सूखे ही रोस्ट करने हैं। अदरक हल्की से गर्म करनी है। फ्रेंड्स, ये रेमेडी सिर्फ बड़ों के लिए है, बच्चों के लिए नहीं है। अब इन सब चीज़ों को हमें बारीक सा कूटना है। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाएंगे तो मिक्सी में भी इसको ग्राइंड कर सकते हैं। ये कुट चुकी है। इसमें अदरक का रस मैं डाल दूँगी। अदरक को कद्दूकस करने के बाद उसका रस निकाल लें। इसमें सेंधा नमक, हल्दी और हनी ये मिक्स करूँगी। हमारी रेमेडी तैयार है। फ्रेंड्स, बहुत ही बढ़िया रेमेडी है। इसको रात को खाना खाने के बाद यूज़ करें।